बेला फाटक, जो कि नेशनल हाईवे क्रमांक 49 से लगा हुआ है, वह चारों दिशाओं का मुख्य मार्ग है, परंतु यहां भी वर्षों से ओवरब्रिज बनाए जाने की मांग को शासन प्रशासन द्वारा गंभीरता से नहीं लिए जाने के कारण आम जनता के साथ साथ खुद शासन प्रशासन के अधिकारी और कर्मचारी इस फाटक पर 20 मिनट से लेकर आधा घंटे तक इंतजार करते हैं। कभी कभी मेंटेनेंस के नाम पर घंटों धूल खाते हैं और धूप में खड़ा रहना उन्हें पड़ता है और अंत में लोग परेशान होकर दो पहिया वाहन चलाने वाले अपने मौत का खतरा उठाकर फाटक पार करने भी चले जाते हैं। लेकिन इसके बाद भी जनप्रतिनिधियों का इस समस्या पर जरा भी ध्यान नहीं है। रघु साहू की रिपोर्ट।